खोलें इसको, अभी इसको खोलें, इसको खोलें। ड्राइवर कौन है? ड्राइवर कौन है? ड्राइवर बैठा हुआ है सर। आपकी क्या क्या है? ट्रक खाली है? खाली है, कितने लोग हैं? आपसे कितने से आई है? मतलब एक ही ट्रक से है। आपको कुछ एहसास है अपना? कहाँ से आ रहे हैं? कराची से आ रहे हैं। सबसे ज़्यादा जो केसेस हैं वो कराची में हैं। हमारा वो खाना हुकूमत ने क्या बोला है आपको? हुकूमत ने क्या बोला है आपको कि आप यहाँ पे उधर ही हैं? चेक करो आप, हम गाड़ियाँ वाले कानून तो आप कर ले, मेरी कौम देख ले, मेरी कौम देख ले, ये जो हमारी कौम है ये अमल कर रही है, हुकूमती अहकामात के ये अमल हो रहे हैं। ये लोग कराची से हैं, अभी जहरपीर टूल प्लाजा पे, तो ये हुकूमती अहकामात पे अमल पैरा हो रहे हैं। कोरोना वायरस से इनकी प्रिकॉशंस ये हैं। ये तकरीबन 100 के करीब लोग एक ही ट्रक में आ रहे हैं और ट्रक ड्राइवर कह रहा है कि ट्रक खाली है पीछे से। जब इनको खोला गया ट्रक के सो ये सभी लोग एक ही ट्रक से निकले हैं बाहर। कुछ तो शर्म आनी चाहिए क्या करें, क्या खाएं?